हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो आज हम आपको बताएंगे क्लासिक 350 में रियर ब्रेक नॉइज़ के बारे में और उसके सॉल्यूशन के बारे में। तो पहले हम इसकी गाड़ी की ब्रेक नॉइज़ चेक करते हैं किस तरह आ रही है। आप सुनिए इसको ध्यान से। जैसा कि आप सुन रहे हैं, चल रही है घों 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 की आवाज़ आ रही है। अभी मैं स्लो मोशन में दिखा रहा हूँ, आप देखिए किस तरह की आवाज़ आ रही है। तो हम क्या करें जिससे ये गाड़ी में ये आवाज़ ना आए। तो आप पूरा वीडियो देखिए, आपको इस पूरा वीडियो में आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा कि गाड़ी में क्या करें जिससे ये आवाज़ ना आए। हल्का ब्रेक दबाओ, ब्रेक दबाओ, ब्रेक दबाओ, तो ब्रेक। आप ये आवाज़ सुनिए किस तरह की आवाज़ आ रही है। तो अब हम इसका क्या सॉल्यूशन करें जैसे ये गाड़ी की आवाज़ ख़त्म हो जाए। तो आप देखिए, पहले गाड़ी को रैंप पे खड़ा कर लीजिए और ये ब्रेक केबल है। ब्रेक केबल को पहले थोड़ा पीछे करिए और इसमें एक स्ट्रैप बांधिए। आप इसको ऐसे स्ट्रैप बांध दीजिए। एक केबल स्ट्रैप लेना है और ऐसे इसी ब्रेक केबल में बांध देना है। अब यहाँ पे दूसरा देखिए, दूसरा या स्विंग आर्म में इसका दूसरा एक इधर बांध देना, एक इधर बांध देना है।